क्यों रे बेटा, तुझे दिखाई नहीं दे रहा हम लोग 4 ट्रैक्टर हैं? हाँ तुम 4 ट्रैक्टर हो तो मैं क्या करूँ? अरे बेटा बुलडोजर, हम चारों ने एक ही झटका मार दिया तो बीच में से टूट जाओगे। ये क्या बक रहे हो मादरचोद? तुम जैसे गधड़ी को मैं पहले गियर पे पेल के रख दूं। बेटा तुम भूल मत, हम किंग बहादुर घोड़े के भाई हैं। अच्छा बेटा, तुम उस बहादुर गधड़ी के भाई हो, फिर तो तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता। अरे बेटा क्यों अपनी मौत को दावत दे रहे हो? हम लोग 4 हैं, तुम्हारे बाप भी आ जाए तो मुझे खींच नहीं सकते। तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। भाई लोग सब्सक्राइब कर ले इन गधड़ियों को, तो नेक्स्ट पार्ट में पेलूंगा मैं।